बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब दोस्त खैर वाफियत से होंगे। जुम्मा 28 फरवरी के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन और मुख्तसर रिपोर्ट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मोहतरम नाज़रीन, मगरबी सिलसिला बड़ी शिद्दत के साथ पूरे मुल्क को मुतासर कर रहा है और मुल्क के कई इलाकों में ज़बरदस्त बारिशों का सबब वक्फे से बन रहा है। पाकिस्तान के कई इलाकों में ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर के मुताबिक मतला अबर आलूदर कई मकामात पर गहरे बादल बने हुए और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों का सिलसिला वक्फे से जारी है। पाकिस्तान के तमाम इलाकों जिसमें कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, सुबह खैबर पख्तूनख्वा, कोयटा समेत सुबह बलोचिस्तान, कराची समेत सुबह सिंध के इलाके हैं। इसके अलावा पंजाब के तमाम वस्ती शुमाल और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जुम्मा के रोज ज़्यादातर मकामात पर बादल बनने इस दौरान कहीं पर हल्की बारिश, कहीं पर मुतदिल से तेज और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों के साथ शदीद या आलाबारी का इम्कान मौजूद रहेगा। कराची समेत सुबह सिंध के कई इलाकों में मतलब अबर आलूद रहने का इम्कान है। रिमझिम बूंदाबांदी का इम्कान जरूर मौजूद रहेगा। समुद्री बादलों का आना जाना लगा रहेगा। इस मगरबी सिलसिले के ज़ेर असर से भी यहाँ पर बादल देखने को मिल रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि मोहतरम नाज़रीन, ये मगरबी सिलसिला पाकिस्तान के कई इलाकों में 28 फरवरी यानी आज जुम्मा के रोज शाम रात तक जारी रहने का इम्कान है। इसके बाद मोहतरम नाज़रीन, अगर मुख्तसर तौर पर पूरे पाकिस्तान के मौसम के हवाले से बात करते चले तो जुम्मा 28 फरवरी के रोज पाकिस्तान के कई इलाकों में बारिशों के इम्कानात हैं। खासतौर पर कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के तमाम इलाकों जिसमें गिलगित, अस्तोर, हुंजा, दियामिया, चिल्लास, श्रीनगर, पुलवामा, राजौरी, जम्मू, उधमपुर, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, बाग, पूंछ, हवेली, लेह लद्दाख, कारगिल, अनंतनाग, शुपियां, कारगिल और इनसे मिले इलाके हैं। इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर आज जुम्मा के रोज़ बादल बनने इस दौरान कहीं पर हल्की बारिश, कहीं पर मुतदिल से तेज़ और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के तमाम इलाकों में बारिशें मुतवक्किल हैं जिसमें पेशावर, चित्राल, देर सवात, एबटाबाद, बटग्राम, मानसेरा, कोहिस्तान, हरीपुर, शांगला, टांग, बुनीर, करक, डेरा इस्माइल खान, खैबर चारसदा, नौशहरा, सवाबी, बुनीर, कुरुम, बजोर, वज़ीरिस्तान, टांक और इनसे मिले इलाके हैं। बन्नू, हंगुला की मरवत के इलाकों में और वज़ीरिस्तान के इलाके हैं। इन इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर बादल बने इस दौरान वक्फे से कहीं पर हल्की बारिश, कहीं पर मुतदिल से तेज़ और चंद एक मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। यालाबारी का इम्कान मौजूद रहेगा। पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी मुतवक्किल है। अगर मोहतरम नाज़रीन बात करते चलें इस दौरान कोयटा समेत सुबह बलूचिस्तान के इलाके, तो कोयटा समेत सुबह बलूचिस्तान के कई मकामात पर जुम्मा 28 फरवरी के रोज बादल बनने इस दौरान कहीं पर हल्की से मुतदिल बारिशों का इम्कान है। कोयटा, ज़ारा चमन, पिशीन, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, जो मुसखिल, गवादर और माला, जीवानी, पसनी, पंजगोर, लसवेल, खुजदार, मकरान, कोयटा, ज़ारा चमन, पिशीन के इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर बादल बने इस दौरान कहीं पर मुतदिल से तेज़ और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों के तगड़े और ताकतवर इम्कानात मौजूद हैं, जिस बारे में हम आपको वक्तन फवक्तन आगाह करते रहेंगे। कराची में सुबह सिंध के कई मकामात पर उम्मीद की जा रही है कि 28 फरवरी की शाम रात तक बादल मौजूद रहेंगे। जहां पर ताकतवर बादल बने वहां पर हल्की फुल्की बारिश दे जाएंगे। बाकी इलाकों में मौसम साफ और मतला जज़ुई अबर आलूद रहने का इम्कान है। सिंध के तमाम वस्ती और बलाई इलाकों में ज़्यादातर मकामात पर मतला अबर आलूद रहने का इम्कान है और गुजरते बादलों से रिमझिम बूंदाबांदी और चंद एक मकामात पर हल्की से दरमियानी बारिश और चंद एक मकामात पर तेज़ बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। इस मगरबी सिलसिले के ज़ेर असर से जो बादल हैं वो सिंध के कई मकामात पर आज 28 फरवरी की दोपहर के बाद से निकलना शुरू हो जाएंगे। जनूबी पंजाब समेत पंजाब के तमाम इलाकों जिसमें खित्ता पटवार के मुख्तलिफ इलाकों इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, अटक, चकवाल, झेलम, नारोवाल, सियालकोट, लाहौर, शेखोपुरा, ननकाना साहिब, फैसलाबाद, उकाड़ा, साहिवाल, मुल्तान, डेरा गाजी खान, रहीमियर खान, बहावलपुर, बावनगर और उनकी तमाम तहसीलों में, राजनपुर के इलाके हैं, इलाकों में मुजफ्फरगढ़ के इलाके हैं, अलीपुर, हेड पंजनंद, हेड राजकान, फोटाबाज, खिचीवाला, यतीम वाली, फकीरवाला, बूरेवाला, आरिफवाला और इनके तमाम तहसीलों में, रहीमियर खान की तमाम तहसीलों में और रहीमियर खान के मुख्तलिफ इलाकों में 28 फरवरी जुम्मा की शाम रात तक बादल बनने इस दौरान कहीं पर हल्की से मुतदिल किस्म की बारिशें और तगड़ी बारिशों का इम्कान है और इस दौरान बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश भी देखने को मिल सकती है। शदीद यालाबारी का इम्कान इन इलाकों में मौजूद रहेगा। यालाबारी हो सकती है और इन इलाकों में मोहतरम नाज़रीन याद रखें कुछ ऐसे भी इलाके होंगे जहां पर बादल बगैर बरसे भी गुजर सकते हैं, रिमझिम बूंदाबांदी देकर भी गुजर सकते हैं। ताहम बारिश के तगड़े इम्कान जरूर मौजूद रहेंगे, जिस बारे में हम आपको वक्तन फवक्तन आगाह करते रहेंगे। लाहौर समेत सुबह पंजाब के तमाम इलाकों में 28 फरवरी की शाम रात तक जबरदस्त बारिशों के तगड़े इम्कान हैं, जिसमें पंजाब के तमाम वस्ती, शुमाली और जनूबी पंजाब के इलाके काबिल ज़िक्र हैं। मोहतरम नाज़रीन, जैसी कोई तब्दीली वाक़या होती है तो उस बारे में हम आपको वक्तन फवक्तन आगाह करते रहेंगे। उम्मीद करते हैं आप हमारी दी गई मालूमात से मुत्तफ़िक़ होंगे। मौसम के हवाले से हर खबर हासिल करने के लिए बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें ताकि हमारी हर आने वाली नई अपडेट आप तक बराबर पहुंच सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। दुआ में याद रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।